हेलो दोस्तों, मैं श्रीलंका कुमार बोल रहा हूँ। ये मेरे पास 24 इंची आया है सोनी का बनने के लिए। इसे प्रॉब्लम देखिए, इस तरह कर रहा है। ऑन हुआ, फिर सेट ऑफ हो जाता है। सोनी लिखा, फिर बंद, फिर चालू, बंद चालू हो रहा है। देखिए, कभी कभी ये खूब सारा लाइन भी आता है। मैंने खोल रखा है। इस सेट को मैंने एक हफ्ता पहले ही बनाया है। इसमें प्रॉब्लम था, USB का आईसी मैंने रिमूव किया था और ये प्रॉब्लम, फिर ये कल से ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है इसमें। तो मैं इसका सारा वोल्टेज एक बार चेक कर लेता हूँ, फिर मैं देखता हूँ प्रॉब्लम कहाँ है। सेट में काफ़ी धूल मट्टी भी है, आईसी वगैरह में मॉइस्चर वगैरह भी हो सकता है। देखिए, इस तरह का काफ़ी धूल मट्टी लगा हुआ है। मैं इसके बाद वोल्टेज चेक कर लेता हूँ दोस्तों, और फिर मैं देखता हूँ। अभी दोस्तों ये टीवी चल रहा है। मैंने सिर्फ आईसी को भी ड्राई सोल्ड किया है। जो ये देखिए, मैंने अभी से चालू किया है इसमें, लेकिन साउंड का प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आ रहा है। वॉल्यूम मैं आपको दिखा रहा हूँ पूरा। ये देखिए, वॉल्यूम 96 है। वॉल्यूम मेरा 96 है। मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, ये वॉल्यूम मेरा 99 मैंने कर दिया है, लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। मैं इसका भी सप्लाई चेक कर लेता हूँ एक बार। साउंड एक बार मैं दिखा रहा हूँ आपको। मैं आपको सप्लाई दिखा रहा हूँ। देखिए, यहाँ 18 वोल्ट आ रहा है और यहाँ पे नहीं आ रहा है, ज़ीरो है, क्योंकि यहाँ पर एक फ्यूजुअल रेजिस्टेंस लगा हुआ है। इस रेजिस्टेंस की इधर पे सप्लाई मेरा आ रहा है 18 वोल्ट, और इधर पे नहीं आ रहा। और यही सप्लाई यहाँ से इस डायोड के पास आता है, और यहाँ से फिर ये डायोड से पास होकर इस आईसी में जाता है। तो भी मैंने चेक किया है, तो यहाँ का ये फ्यूजुअल रेजिस्टेंस जो है ये भी ओपन है। मैं इसे सोल्डरिंग करके देख लेता हूँ। मैंने यहाँ का सप्लाई लगाया था दोस्तों, तो सेट पूरी तरह ऑफ हो जा रहा था। मैंने यहाँ से देखिए 19 वोल्ट जो यहाँ से आता है इस डायोड पर, इस डायोड से फिर इधर आता है इस आईसी पे। तो मैंने आईसी को कबाड़ा है, मुझे अभी भी शॉर्टिंग दिखा रहा है। मैं आपको दिखा रहा हूँ एक बार। जी, मैंने ग्राउंड पर लगा दिया है प्रोब, और देखिए मैं यहाँ भी हटा रहा हूँ, तो ये मीटर मुझे रीड दे रहा है। तो ये
यहाँ भी सप्लाई आता है 3.3 वोल्ट का है, और यहाँ भी सप्लाई 3.3 वोल्ट का ही है जो मुझे शॉर्ट दिखा रहा है। यहाँ 2 पीएफ भी ओपन किया है लेकिन वो प्रॉब्लम नहीं निकला है, तो मैं देखता हूँ इसमें ये भी पीएफ 3.3 वोल्ट के साथ ही लगा हुआ है। इसे मैं निकाल के देख लेता हूँ मुझे कहाँ से प्रॉब्लम सॉल्व होगा शॉर्टिंग हटने का। मैंने ये पीएफ अभी निकाला है दोस्तों, मैं आपको दिखा रहा हूँ कहाँ से मैंने निकाला है। ये पीएफ मैंने यहाँ से निकाला है, बाकी सबको मैंने लगा दिया है। ये भी 2 पीएफ मैंने निकाला था, तो मैंने ये दोनों को भी सोल्डिंग कर दिया है। यहाँ से मैंने पीएफ निकाला है, और ये पीएफ ये है। उसके बाद फिर मेरा शॉर्टिंग नहीं बता रहा है, मैं आपको दिखा रहा हूँ एक बार। और ये देखिए मेरा मीटर को क्या हो गया। ये मेरा ठीक है। अब आप देखिए, ये देखिए मैं रेजिस्टेंस बताने लगा दोस्तों 500। यहाँ भी शॉर्टिंग बता रहा था मुझे यहाँ पर, और यहाँ भी शॉर्टिंग बता रहा था। यहाँ ही मेरा रेजिस्टेंस बताने लगा है। अब मैं ऐसी फिर से इसे लगा देता हूँ, उसके बाद चालू करके देखता हूँ। मैंने ऐसी लगा दिया है दोस्तों, आप देख सकते हैं ऐसी मैंने लगा दिया है, और यहाँ पर मैंने शॉर्ट कर दिया है 19 वोल्ट। और मैं अभी से एक बार चला के देख लेता हूँ। दोस्तों ये मेरा सेट ओके हो गया है। मैं आपको साउंड भी एक बार सुनाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए चल रहा है। मैं आपको आवाज़ मैंने म्यूट कर रखा है, मैं आपको ये साउंड भी मेरा आ गया दोस्तों। मेरा सेट बिल्कुल ओके हो गया है। मैं फिर से एक बार आपको साउंड सुना देता हूँ। तो निश्चित तौर पर ये नो स्कोरिंग मैच रहने वाला है, लेकिन हार जीत का फैसला होगा। मैं आपको इधर से भी दिखा देता हूँ। ये मैंने ऐसे लगा दिया था, और मैंने वहाँ जो रेजिस्टेंस होता है ओम्स में कॉइल की तरह, उसे मैंने शॉर्ट कर दिया, और मुझे एक पीएफ शॉर्ट मिला था दोस्तों। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ इस जगह पर। यहाँ पे जो पीएफ लगा हुआ था वो शॉर्ट था, और आईसी नंबर भी मैं आपको आईसी का बता देता हूँ, साउंड आईसी का STA33ML, ये आईसी का नंबर है। और शुरू में ये ऑन ऑफ हो रहा था क्योंकि ये इधर शॉर्टिंग था, 3.3 वोल्ट भी शॉर्ट कर रहा था, इसके कारण आप बंद चालू हो रहा था। अभी सेट मेरा बिल्कुल ओके है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़
लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। थैंक यू।